तो ड्रिप इरिगेशन है दोस्तों, इसमें बूंद बूंद पानी जाएगा हर एक गमले में। तो जब हम लोग बूंद बूंद पानी हर रोज देते हैं पौधे को, तो उसमें जो उसकी मिट्टी है, मिट्टी में नमी बनी रहेगी, उसमें हवा का आना जाना लगा रहेगा और प्लांट अच्छी तरह से ग्रो कर पाएगा। ये ड्रिप इरिगेशन के और फायदे हैं दोस्तों। अब इसमें सभी जितने भी पार्ट्स लगते हैं, जैसे ये हमने यहाँ पे लिटर पाइप रखी हुई है, ये हमारे जॉइनर आ गए, एल्बो आ गए, ये हमारे एरो ड्रिपर हो गए दोस्तों। ये जो एरो ड्रिपर है, इनको हम लोग ऐसे गमले में लगा देंगे। ये एक स्टिक है, इसके पीछे ये माइक्रो ट्यूब लग जाएगी बारीक वाली, और ये नीचे इस पाइप से कनेक्ट हो जाएगी। और साथ में जो इसकी फिटिंग